हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक अनदर वीडियो। दिस इज अनवर शेख एंड यू आर वाचिंग कंपनी सर्विस यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आपने देखा इस गाड़ी में कैसा आवाज़ आ रहा है। तो ये आवाज़ से ड्राइवर का कोई लेना देना नहीं, ये बता रहा है जो गाड़ी में एवरेज बहुत कम दे रहा है। तो फ्रेंड्स, एवरेज का जो माइलेज जो है ये कम देने का कारण बहुत सारा हो सकता है। गाड़ी किसी भी कारण खिंचाई कम होगा, पुअर पिकअप आएगा, तो ये तुम्हारा जो एवरेज का प्रॉब्लम आएगा। तो फ्रेंड्स, आप जानते हो नॉर्मली जो वाटर सेपरेटर जो डीजल फिल्टर वो चोक्ड होने के कारण, चाहे एयर फिल्टर चोक्ड होने के कारण, ये सब जो है गाड़ी का खिंचाई कम होता है नॉर्मली। तो आप ये BS6 गाड़ी में चाहे BS4 गाड़ी में ज़्यादा से ज़्यादा जो सेंसर लाइन में डिस्टर्ब रहता है, वायरिंग लाइन में डिस्टर्ब होता है। इसका जो कहीं वायरिंग में डिस्टर्ब हो गया, यूरिया नहीं खा रहा है, चाहे नॉक्स सेंसर का लाइन में डिस्टर्ब हो गया तो गाड़ी खिंचाई होगा। तो ये सब BS6 गाड़ी में बहुत सारा सेंसर लगा है, DP सेंसर, टेम्परेचर सेंसर। इसमें किसी भी सेंसर का कोई फॉल्ट आएगा, चाहे रेल प्रेशर सेंसर और भी है, क्रैंकशैफ्ट, कैमशैफ्ट, बहुत सारा फॉल्ट है भाई। तो इसमें हम देखेंगे जो इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम है, तो इस गाड़ी में लैपटॉप लगा के देखा तो कोई फॉल्ट कोड जनरेट नहीं है। इसमें पता चल गया जो वायरिंग चाहे सेंसर लाइन में कोई डिस्टरबेंस नहीं है, तो कोई फॉल्ट कोड नहीं था। तो लैपटॉप लगाया था, तो लैपटॉप में आपको इधर दिखा के टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, तो वो कोई फॉल्ट कोड जनरेट नहीं हुआ। और ये हमको मिला सिर्फ ये जो इंजन का आवाज़, जो इंजन से आवाज़ आ रहा है जो आपने सुन लिया। फिर भी एक बार एयर फिल्टर खोल के भी दिखा देता हूँ जो कैसा आवाज़ आ रहा है। ओके, तो फ्रेंड्स, वीडियो को आई होप अच्छा लगेगा, और अच्छा लगे तो जरूर लाइक करना, और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसा नया नया जानकारी हम लाते रहेंगे फ्रेंड्स। ओके, तो फ्रेंड्स देखते हैं, सीखते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप अच्छे से देखो, यहाँ पर जो है एयर ज़्यादा वापसी कर रहा है। एयर फेंकेगा लेकिन इतना ज़्यादा नहीं फेंकेगा। और एक गाड़ी में चेक किया तो इतना ज़्यादा एयर वापसी नहीं कर रहा है। तो ये लग रहा है जो टैपिट का कोई गड़बड़ी होगा, चाहे ब्रिज वगैरह कुछ गिरा रहेगा टैपिट कवर के अंदर। तो हमें ये जो एयर फिल्टर है, एयर फिल्टर खोल के भी एक बार चेक किया, जो आवाज़ सही इधर से आ रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर लग रहा है इधर से बाहर कर रहा है। तो फ्रेंड्स, इसी के कारण टैपिट कवर खोल के हमको एक के बाद एक टैपिट एडजस्ट देखना पड़ेगा। ओके, तो ये टैपिट का वीडियो इससे पहले वीडियो बना चुका। तो फ्रेंड्स, हम जब टैपिट कवर खोला, टैपिट कवर खोलने के बाद ये आप देख सकते हो, फोटो से हम फोटो ले रखा है। इधर जो 6 नंबर सिलेंडर का जो एग्जॉस्ट वाल्व है, एग्जॉस्ट वाल्व का जो ब्रिज जो रॉकर है, वो ब्रिज फटा हुआ था और ये गिरा नहीं, तो इसीलिए जो पिकअप बहुत कम नहीं हो रहा था, जो ये चल रहा था गाड़ी, इसमें आवाज़ आ रहा था। इसमें जो टैपिट, जब हम फास्ट ऑफ इसको हम चेक किया टैपिट कवर खोल के, तो पकड़ नहीं पाया। लेकिन अब ये टैपिट एडजस्ट का गेज जो है वो हम अंदर घुसा के देखे तो इसका जो टैपिट बहुत लूज़ है। तो ये आपको ऐसे चेक कर लेना है, जो कहीं ऐसा आवाज़ आए तो इसका जो टैपिट अच्छा है, टाइट है या ऐसा कुछ, सब कुछ चेक करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, इससे पहले और भी एक गाड़ी में मिला था, जो जिस गाड़ी में इसका 3 नंबर का ब्रिज गिर गया था। हाँ, 3 नंबर। तो फ्रेंड्स, ये हर एक जो सिलेंडर का जो रॉकर है, ब्रिज है, सबको अच्छे से टैपिट गेज से चेक कर लेना है, जो ऐसा साउंड आए तो फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है, जो यहाँ पर जो एयर यहाँ पर तो एयर और डीजल मिक्सचर हो गए तो आपका जो इंजन में पावर होगा, लेकिन इसमें जो टैपिट अच्छे से नहीं हो रहा है और ये जो फटा हुआ है ब्रिज, तो ये एयर कुछ काम कर रहा है, कुछ वापसी कर रहा है। तो इसी के कारण ये जो है इंजन से बैड नॉइस आ रहा था। तो फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो जो है
फ़ोटो खींच के रखा था, तो उस टाइम में उतना ध्यान नहीं दिया था जो भाई वीडियो बनाए या ना बनाए। लेकिन आपको पता चले तो ऐसा प्रॉब्लम, तो आपको फर्स्ट ऑफ ये टैपिट कवर खोल के ये जो टैपिट गेज से आपका जो टैपिट एडजस्ट ठीक है या नहीं, ये सब कुछ चेक कर लेना है भाई। ओके, तो फ्रेंड्स आई होप ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें, और चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें भाई। ओके, तो फ्रेंड्स थैंक्स फॉर वॉचिंग। फ्रेंड्स वरक बाद जो है ये टैपिट एडजस्ट का वीडियो आपको पता नहीं तो आप चैनल पे जाकर देख सकते हो। 2 वीडियो अपलोड है जो BS6 गाड़ी में कैसे टैपिट एडजस्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपको पता चल जाएगा। टैपिट एडजस्ट के कारण भी ये जो डीजल जो एवरेज का प्रॉब्लम होता है ये आपको पता भी होगा। तो टैपिट एडजस्ट का वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से देख सकते हो, चाहे चैनल पे जाके देख सकते हो भाई। ओके, सो देख लो।